हेलो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं बारिश हो रही है आज नोएडा में काफ़ी समय बाद। अब पता नहीं ये बारिश कब बंद होगी कब नहीं होगी, हमें भी काम पे जाना है। सो वेट करते हैं अभी हम। और आप बताइए कमेंट में कि आपके यहाँ बारिश हो रही है या नहीं हो रही। ये देखिए कुछ हो जाए।